बंधुगण आज मुझे एमती एक चमत्कारी प्राकृतिक घरे उपचार बनाइबा शिखाइबी जहाँ आपणकर नाक छाती एवं गलार जमा समस्त कफ को सांगे सांगे बाहर को बाहर करदेव। यह बहु परीक्षित एवं बहु पुरातन आयुर्वेदिक घरे उपचार अटे। यह आपण प्रयोग करंतु देखिबा आपणकर कफ भली समस्या सांगे सांगे ठीक होइजिब। यह बनाइबा बहुत सहज अटे। किछि घरोई सामग्री सहाय्य आमे यहाको बनाइबा। जदि आपण कफ भली समस्या भोगुअछंती किंवा थंडा भली समस्या भोगुअछंती तेबे वीडियो को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। तेबे चलंतु जानिबा एही उपचार को आपण केमिति बनाइबे एवं आपण एहार सेवन केमिति करिवे। सेथिपई वीडियो को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। ताहा पूर्व ए वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल र आइकन को मध्य प्रेस करंतु। एही घरे उपचार को बनाइबा पई आपनको प्रथम सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे दालचीनी। दालचीनी तो आपणक शरीर पई केते लाभदायक होइथाय यह तो आपण समस्ते जानिथिबे। यह मध्य आपणकर रोषेई घरु बहुत सहजरे मिलिजिब। थंडा काश कफ भली समस्या पई दालचीनी बहुत अधिक लाभदायक अटे। दालचीनी आयुर्वेद एक चमत्कारी औषध अटे। प्रथमे आपण दालचीनी नियंतु एवं ताहाकू हल्का गुंड करि नियंतु। देखंतु मो दालचीनी को गुंड करि देइछि। आमको एथिपई आवश्यक 1 चमच दालचीनी गुंडर आवश्यकता पड़िबो। काश कफ एवं थंडा भली समस्या को दूर करिबा पई दालचीनी गुंड बहुत अधिक लाभदायक होइथाय। यह सहित आपण जदि महुर प्रयोग करिवे तेबे यह आहुरी चमत्कारी औषध भली काम करिथाय। तेबे चलंतु आमे एथिरे 1 चमच देसी महुर प्रयोग करिबा। मार्केट रो आपनको भलो महु न मिली पारे, सेथिपई चेष्टा करंतु जेउ जागर महु भंगा जाउछि सही जागर आनी संग्रहित करी रखिबा पई। आपण 1 चमच महु 1 चमच दालचीनी गुंडरे भलो भाबरे मिक्स करि दियंतु। एबे बंधुगण आउ गोटे सामग्री आपनको एथिपई आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे संध्याव लुण। आपण जेमुटाई संध्याव लुणर एथिरे प्रयोग करंतु। संध्याव लुण औषधीय गुणरे भरपूर होइथाय। आपनको एहा कोनोसी भी पुटुली बणिया दुकानरु बहुत सहजरे मिलिजिब। आजर एही उपचार बनाइबा पई आमको चिमुटाए संध्याव लुणर आवश्यकता पड़िबो। एबे एही समस्त सामग्री को भलो भाबरे मिक्स करि दियंतु। बंधुगण एही उपचार एते चमत्कार अटे कि यह आपणकर छाती रे नाकरे एवं गलार जमा कफ को सांगे सांगे काढ़ी देई थाए। यह बहु चमत्कारी एवं बहु परीक्षित घरे उपचार अटे। एबे देखंतु आमर एही घरे उपचार बनी प्रस्तुत। एबे जानिबा आपण एहार सेवन केमिति करिवे। जदि छोट पिला मानकु आपण एहाकु दियंती तेबे आंगुली टिपरे एमिति नै जांतु एवं चटेई दियंतु। बा सेतिक मात्रा रे आपणको एहा देबाकु हेबो। दिनक आपण 2 थर देई पारिबे, किंतु छोट पिला मानकु आपण अधिक मात्रा रे न देई एपरि आंगुली रे नै चटेई दियंतु। बड़ लोक माने जदि एहार सेवन करंती तेबे संपूर्ण जेतिके आपण एही उपचार को बनैछंती संपूर्ण चाटी खाई दियंतु। एबे जानि नियंतु केतेबेले खाइबाकु हेबो। सकाळ जेतेबेले आपण जलखिया करि सारिबे, जलखिया करिबार 1 घंटा परे आपण एहार सेवन करंतु। द्वितीय रे राति रे सोइबा पूर्वरु आपण एहार सेवन करंतु। एही परि भाबे आपण एहाकु केवल थरे किंबा 2 थर सेवन करि देखंतु। आपणकर कफ, आपणकर छाती रे जमा कफ बा आपणकर नाकर जमा कफ किंबा आपणकर गलार जमा कफ संपूर्ण रूपे बाहर को बाहर जीव। पिलांकुठु नै बुढ़ा पर्यंत समस्ते एहार सेवन करि पारिबे। यह बहु चमत्कारी एवं बहु परीक्षित प्राकृतिक आयुर्वेदिक घरे उपचार अटे। यहाकु आपणांतु, देखिबे आपणकर कफ एवं थंडा भली समस्या सबुदिन पई दूर होई जीव। ध्यान रखिबे छोट पिला मानकु जेतेबेले आपण एहा देउछंती तेबे आपण चाहिले सेमानकु अल्प उषुम पानी देई पारिबे, किंतु बड़ लोक माने जेतेबेले एहार सेवन करूछंती भूलरे भी आपण एहार सेवन करि सारिबा परे पानी पियंतु नाही। तेबे आपनको ए भिडियोटी किपरि लागिला आमको निश्चय कमेंट करि जणांतु एवं भिडियो को गोटे लाइक करंतु। धन्यवाद।